सनी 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 सनी। अब भैया इन खर्राटों की वजह से तो मैं भी बहुत परेशान हूं। मेरी 339 गर्लफ्रेंड है, सिर्फ मेरे खर्राटे लेने की वजह से मुझे छोड़कर चली गई। अब ब्रेकअप सा कर दिया। अब खर्राटे लेने को या खर्राटे की आवाज को अंग्रेजी में स्नोर बोलते हैं। और जैसे मुझे कहना है मैं जोर जोर से खर्राटे ले रहा था, तो इसे इंग्लिश में बोलेंगे आई वॉज स्नोरिंग लाउडली। लाउडली मतलब जोर जोर से, तेजी से। तो देखा, मुझे यकीन है तुम भी जो रात में ना स्नोर पिस्नोर सा जरूर करते होगे, और नहीं करते हो तो बहुत लक्की हो भैया तुम।